हेमा मालिनी ने सपनों का सौदागर फिल्म से डेब्यू किया था। इस मूवी में राज कपूर उनके हीरो थे, जिनके साथ उन्हें रोमांस करना था। स्क्रीन पर 40 साल के राज कपूर संग रोमांटिक सीन करने से हेमा मालिनी घबरा गई थी। उन्होंने बताया कि वो सीन के दौरान नर्वस हो जाती थी जब डायरेक्टर ने आकर उनकी मदद की थी। हेमा मालिनी ने 1968 में फिल्म सपनों का सौदागर से डेब्यू किया था। इस फिल्म में उनके साथ राज कपूर नजर आए थे। चूंकि हेमा की ये पहली फिल्म थी और उन्होंने इस फिल्म में अपने से 26 साल बड़े एक्टर के साथ रोमांस करना था, इस बात को लेकर एक्ट्रेस बहुत ही नर्वस थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक हेमा मालिनी ने इस बात को स्वीकार किया था कि उनके लिए वो पल बहुत ही अजीब था। उस समय राज कपूर 40 साल के थे, जबकि हेमा मालिनी 20 साल के आसपास थी। एक्ट्रेस ने बताया कि वो शुरू में बहुत ज्यादा घबरा गई थी। फिर डायरेक्टर महेश कौल की मदद से वो किसी तरह से रोमांटिक सीन को शूट कर पाई थी। हेमा मालिनी ने इस बात को स्वीकार किया था कि ग्रेटेस्ट शोमैन के ऑपोजिट कास्ट होना अजीब था, लेकिन वो इस पर सवाल उठाने की स्थिति में नहीं थी। इस फिल्म में पहले मुमताज को लिया गया था, लेकिन बाद में ये किरदार हेमा मालिनी के हिस्से में आ गया था। उनके अलावा फिल्म में संजीव कुमार और धर्मेंद्र थे। उनके जरिए उस फेम और सक्सेस का एक्सपीरियंस करना चाहती थी जो उन्होंने कभी नहीं देखी थी। एक्ट्रेस ने कहा कि वो एक स्ट्रिक्ट परिवार से आती हैं और उन्हें फिल्म में राज कपूर के साथ रोमांटिक सीन करना बहुत मुश्किल लगा। हालांकि बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म फेल साबित हुई थी। हेमा के करियर के लिए शुरुआत में उनकी फिल्मों का सिलेक्शन उनकी मां जया चक्रवर्ती करती थी। इसी इंटरव्यू में हेमा ने बताया था कि राज कपूर उनके पास सत्यम शिवम सुंदरम का ऑफर लेकर आए थे। फिल्म के बारे में बताते हुए हेमा मालिनी ने कहा, राज कपूर मेरे पास आए और कहा ये एक फिल्म है और मुझे पता है कि तुम इसे नहीं करोगी, लेकिन मैं चाहता हूं कि तुम इसे करो। फिर भी मुझे पता है कि तुम ये नहीं करोगी। उस समय हेमा की माँ भी वही बैठी हुई थी। उन्होंने कहा कि हाँ, हेमा मालिनी इस फिल्म को नहीं करेगी। तो दोस्तों, आपको ये किस्सा कैसे लगा हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फॉर मोर बॉलीवुड न्यूज प्लीज सब्सक्राइब टू आवर चैनल बॉलीवुड हिकअप्स।